हमें पढ़ुछु थ्रब ऑफ नेचर। ये माँ वर्णना कर प्रकृति सांगे मनीष को मनीष प्रकृति आगे किसी भी नुहे। श्रीअरविंदर गोटे मेसेज पढ़ी माँ कहते मटेरियली यू आर नथिंग, स्पिरिचुअली यू आर एवरीथिंग। माँ कहली इन द सेम वे दिस इज व्हाट मैन इज टू नेचर। फॉर हर व्हाट इज दिस टेरेस्ट्रियल एग्जिस्टेंस इन द इमेंस यूनिवर्स। गोटे मनीष गोटे नेचर आगे प्रकृति आगे मनीषर स्थान नुहे, गोटे पिंपुड़ी भाया। अर्थ इज लाइक ए वेरी स्मॉल बॉल ऑफ मड इन द यूनिवर्स व्हिच हैज नो वैल्यू व्हाटएवर इट इज। पृथ्वी हूँ गोटे कादुर गोटे पिंड भाया प्रकृति आगे जार विशेष किसी मूल्य ना। इट इज लाइक ए डॉट इन द यूनिवर्स। विश्व गोटे बिंदु भाया। मुझे से मारवाड़ी विषय जे मारवाड़ी जन को साधु को लेकिन देखले कारखाना पारखाना कुछ सब कौन अच्छे बड़ बम्बे से लोक से साधु कहले अच्छा ठीक अच्छे बैठकखाना गले कहले जे ग्लोब गोटे अच्छी गोटे मैप अच्छी कहले ग्लोब देखेल तुम इंडिया इंडिया देखीदे बम्बे बम्बे देखीदे आप घरटा देखु कारखाना देखु कारखाना गोटे बम्बेटा गोटे डट भाया लगुच ग्लोब रे से कहले यूनिवर्स रे आपणकर इंडिया स्थान कौन, पृथ्वी स्थान कौन, किसी ना प्राय गोटे डट भाया भी देखा आप कारखाना भी जमा देखा। ठीक से भाव में आम जो कंपेयर कर निजको एक विशालता सांगे आम जीवन गोटे बिंदु सांगे समान। व्हाट अबाउट मेन हु लिव ऑन दिस अर्थ, जो मैंने मनीष मैंने पृथ्वी बास करती स्थिति कौन? दे आर लाइक आंट्स, पिंपुड़ी भाया से माने। मेन अपियर टू बी लाइक आंट्स बिफोर दिस इमेंसिटी ऑफ द यूनिवर्स। विशाल विश्व मनीष गोटे पिंपुड़ी भाया सांगे समान। इफ वी कैन थिंक ऑफ नेचर एज ए बिग जेंट, गोटे प्रकृति को एक बड़ असुर बोली भावु, विशाल असुर बोली भावु, हु वॉक्स विथ वन फुट ऑन वन प्लानेट अदर अनदर प्लानेट। से चलला बेले कौन कर विशाल तो गोटे ग्रह से रख गोटे गोड़ आ गए पाद आ गए ग्रह रख एमती चलो। ही इज सो बिग, एत विराट। एंड देन व्हेन द गैंट वॉक्स naturally he crushes a few men under his feet without knowing it। से चलो से असुर से अजाणत मनीष मान को दली दे चलो, कारण से जानी जे जानिकी दलुची बोली। बिकॉज ही हैज सच ए बिग फीट, एनीवेयर ही प्लेस देम ही क्रसेस फ्यू मैन। एत बड़ जे जो गोटे पाद रख किसी लोक मरजे। जमती कुंभकर्ण उठे, कुंभकर्ण उठिकी कौन कले ना जाऊँच रावण को देखा करने निद्रा उठी। ये श्रीरामचंद्र देखिकी विभीषण को डाकी कहले आपन तुम लंका गोटे पहाड़टे कौन जावासा कर चाहिए विभीषण कहले पहाड़ नुहे आज्ञा कुंभकर्ण। से कुंभकर्ण वर्णना से देदेले। कुंभकर्ण जो कहले श्रीरामचंद्र कहले कहले आम माकड़ मान देखिकी डरी पलि आसबे केम युद्ध करेंगे ना मुझे बुझे दूसरी। माकड़ मान को डाकिले विभीषण कहले तुमको डरेवा सकाशे गोटे रोबोट क्रिएट किए रावण। सीरा गोटे विराट देखापी जीवन ना से तुम जमा डरबनी। तापर वर्णना है मुझे सारा दास महाभारत कहूँ बलराम दास रामायण से कहले आसले युद्धपाई विशाल देखापी नाकर जो द्वार नाक द्वार से 2-3 माला कोठा सांगे समान। माकड़ मैंने खुशी गोटे नाकपटे गले आ गए नाकपटे बाहरी आसिले एपटे नाक गले कान पटे बाहरी आसिले हाथ छिंचाड़ी देला केते किलोमीटर दूर जाकि पहुँचले किंतु डरले नहीं, कारण यहाँ गोटे रोबोट। यहाँ विभीषण बुझे एक्जाक्टली बींग्स माने जो मैंने एत विराट बींग्स माने से चलला बेले गोटे ग्रह गोटे पृथ्वी गोटे पाद तो आ गए पाद मंगल ग्रह आ गए पाद बुधरे एमती यूनिवर्स चलती गोड़ तले जो कौन सी पिंपुड़ी मरीज ए लोक मरीज कि जाए ना जाणिकी से करना। एंड ही डज नॉट डू इट ऑन पर्पज, जाणिके लोक को मारूनी। जस्ट एज मैन क्रॉस सम एंट्स
मनीष जमी चलला बेले पिंपुड़ी ता गोड़ तले मरी जाए फॉर नेचर मैन आर थिंग्स डू नॉट एग्जिस्ट जमी प्रकृति पाखे मनीष जमी अस्तित्व ना एत विराट बट देयर इज इन मैन समथिंग व्हिच इज ऑलवेज डिनाइड किंतु मनीष भितर किसी वस्तु रही जहाँ को से अस्वीकार करे इट इज द स्पिरिचुअल पावर मनीष भितर जो आध्यात्मिक शक्ति रही अस्वीकार करहबनी विथ दिस पावर ही कैन बिकम द मास्टर ऑफ द यूनिवर्स यही शक्ति को जो प्रकाश करे से समग्र विश्वर प्रभु ही उठिब ही कैन कंकर एवरीथिंग बिकम्स मास्टर ऑफ नेचर सबकि से विजय हासिल करी प्रकृति प्रभु हम दिस फोर्स इज हिडन विद इन हिम यही शक्ति ता भीतर रही बट ही डज नॉट वांट टू टेक ट्रबल टू फाइंड इट किंतु से चेष्टा करूनी एवं असुविधा परिश्रम करूनी जाना की इच्छा करूनी ता भीतर बड़ी शक्ति रही ही इज नॉट इवन कॉन्शियस ऑफ दिस एनॉर्मस फोर्स व्हिच रिसाइड्स इन हिम से सचेतन नुहे ता भीतर जो शक्ति रही सचेतन नुहे ता अंतर भीतर ये शक्ति जो रही आई एम श्योर दैट देयर इज नॉट वन इन ए मिलियन हु इज कॉन्शियस ऑफ दिस फोर्स माँ कहले जे मुझे लक्षक गोटे लोक भी हेबेनी जड़े हेबेनी जे सचेतन यही विषय श्रीवृंद आपको लेकिन आरंभ करते जदि प्रकृति सूक्ष्म शक्ति रही गोटे अकल्ट वर्ल्ड रही बलय कहुए जहाँ जो शब्द उच्चारण कर जाए ना गोटे विषय रही जदि जड़े कनसीयस कंटाक्ट आसो से व्यवहार कर दैनंदिन जीवन में अन्य बहुत कम ताने कौन ताने हूँ तुम कौन सी मत खोजिक गोटे मनी पर्स पाइल जो केते कोटी टंका थुआई आण तुम तुमको दरकार बेले कम व्यवहार कर एक्जाक्टली मनीष निजे भितर गोटे एभली एक शक्तिर संपर्क आसो जदि से आसीपर से व्यवहार कर दैनंदिन जीवन में श्रीमंद एक डिटेल वर्णना देते ये सब किंतु प्रथम कथा जोटा बहुत आवश्यक दि मदर यू सेड सो बहिले माँ कहते जदि विश्वास कर स्टार्ट हम केमती स्टार्ट हम ना विश्वास कर भरोसा रखिए माँ मो हृदय रही स्टार्ट हम यहाँ डिपेंड करूनी तुम लाइब्रेरियन बड़ी मुखस्त कर चाहच बड़ बड़ वक्ता दे पार्च के प्रबंध लिखिपार कि निर्भर करूनी निर्भर सरल भाव जे निज भितर माँ अच्छा ये स्टार्ट हम ये आरंभ हम थे यही भाव आरंभ हेले यही भावना यही इच्छा एक साक्षात अनुभूति परिणत हम एवं तुम कहीदे पार जमी जड़े व्यक्तिर मुख्यमंत्री संगे बहुत चिन्हा परिचय अच्छी बहुत घनिष्ठता अच्छी जेकोसी कार्य हम से देखा कर कहीदे पारे ठीक एक्जाक्टली आम भितर माँ स्वयं अच्छा आम कंटाक्ट आसपार एवं जो मैंने मिराकल सब करती से मिराकल मूल भित्ति हूँ स्पिरिचुअल मिराकल हूँ ये गोटिक वस्तु जे निज भितर थिबा माँ संगे दे कुड बी इन कम्युनिकेशन कम्युनिकेट कहींपारे जन को जड़े कहीदे पारे पार एक कॉन्फिडेंस आसो आस्था आसो विश्वास आसो निर्भरता आसो जहाँ को दैनंदिन जीवन में प्रयोग कर ऑल द सेम मैन हैज द की टू नो एंड टू पोजेस दिस स्पिरिचुअल फोर्स सब कथा ये मनीष पाखे चाबी अच्छी जानापी और ये आध्यात्मिक शक्तिर से बाहक हो पाए बट ही इज मच टू ऑक्युपाइड विथ हिज मटेरियल ड्रीम्स कि से छोट छोट घरोई कम पार्थिव कामना वासना एत बिजी रुए टाइम न था विश्वास करें he wants to become something he has need of so many things for his prosperity and so on किसी गोटे एंडलेसली असरंती भाव तार कामना अच्छी वासना अच्छी कौन से हवा को चाहे एक्चुअली से चाहेनी जे आपको जानापी इम्पोर्टाट हूँ से केते प्रतिष्ठित व्यक्ति हो पार लोक केते महान बोली कहीपर विभिन्न घटनावली देखिए यहाँ बड़ कथा दिस इज बिकज मैन डज नॉट वांट टू नो दिस जनरल मिराकल ऑफ हिज इनर एग्जिस्टेंस ता भीतर एक आश्चर्यजनक शक्ति रही स्थिति रही से जाना को चाहे ये गोटिक कथा एवं एंटायरली आमको जब कहुए जे जड़े जीवन यापन कलापर तार कौन घटला गोटे
जीवन से बंचीगला 70 80 90 100 वर्ष बंचला आउ अधिका वर्ष बंचला है कौन बहुत दिन बंचिक मुझे दिन परमाय अच्छे आ बढ़ी दिगला मोर मु करी कौन कौटा करी जीवनर सार्थकता सार्थकता आसीपर ये जितेबले जड़े निज भितर भगवान को उपस्थिति संपर्क में सचेत हम यहीटा जीवन व्यवहार है से गोटे रहस्यमय हस्तक्षेप को से आह्वान करे केतबले आह्वान हो संभवपर हुए जितेबले ता भीतर अंतरात्मा एक शक्ति संपन्न हुए स्थितिवान हुए एभली एक विकास एभली एक पर्यायर पहुँचे जो पर्यायर से बाह्य जीवन पर हस्तक्षेप करने को आरंभ करे अंतरात्मा कौन करे बाह्य जीवन पर हस्तक्षेप करने को आरंभ करे जहाँफल जीवनर घटनावली आउ एक धारा जाक आरंभ करे यहीटा जदि वन इज अट्राक्टेड टुवर्ड्स द प्रेजेंस जड़े जदि ये भगवान को उपस्थिति जहाँ निज भितर अच्छी प्रति आकर्षित हुए संपर्क स्थापन करे से जदि माँ माँ बढ़िया कर थे कहीदेव मुँह खोलिकी माँ मुझे तुमर बोली हे भगवान मु तुमर कहीदेव भगवान भी हाँ बोली कहीदेवे आउ सरीगला कम तापर तुम जहाँ परिस्थिति आसब परिस्थिति सबू साहाय्य कर ठीक बाट को नापी सबू साहाय्य कर जहाँफल व्यक्ति भगवान को उपलब्धि पहुँच पार परिस्थिति के आरेंजमेंट कर दिया घटनावली के आरेंजमेंट कर दिया व्यक्ति को विभिन्न जोड़ा बुझीपार नथिबो जहाँ अंध थी देखी दिज्व कौन घटना प्रकृत घटना कौन यही भाव में जमी गोटे बंशी पकाउची माछ धरने पकई से थोपटा को माछ गिड़देला आउ कुआड़े जीव जुआड़े गले हुईल से मोड़ माछ टणा होकर आसो ठीक सेमती तुम जुआड़े जाओ जहाँ कर से जाए बड़ लोक हुआ छोट लोक हुआ गरीब हुआ बड़ लोक हुआ जहाँ कर पछे थे माँ को ठिया कहीदे माँ मु तुमर बोली माँ हाँ बोली कहीदे से सूता गोड़िया को आरंभ करेंगे व्यक्ति भगवान हवा को आरंभ कर कहुए थे भगवान हाँ बोली कहले ये जीवन नुहे बहु जीवन व्यापी जन हो जाए ही वांट्स अच्छा and each time nature does something to show him his material insignificance जिते थर प्रकृति देखे दिए तुम कि नुह बोली तुम्हें छोट कौन जड़े लोक कौन कला ना सब कहे जे भगवान नहांती आ तार सांग कहे हाँ भगवान अच्छा जो जगह गोटे म्यूजियम को देखा गले म्यूजियमटा थिला कौन कौन थिला भितर ना मनुष्यर विभिन्न केमिकाल दे कौन गढ़ाई सब विषय आनाटोमी विषय बुझाऊला गोटे जगह थुआई मनुष्य को आनालाइज कराई दी सांग से पहुँचले देखिक आसले कहले आर सांग जे भगवान को विश्वास करेनि से कहला देखिले कौन कौन थुआई देखला बेलू किसी फस्फरस थुआई किसी सल्फर थुआई किसी पानी थुआई किसी आउ कौन मट्टी थुआई यार गोटे सम्मिश्रण थुआई कहला जे कहीं सोल तो कहीं देखा जाऊनी आ तुम सोल अच्छी बोली कहूच से कहला मुझे यार उत्तर देली ना जुक्ति हारीगल बोली उत्तर दबनी ना जुक्ति हारिली नुहे 5 ग्राम सल्फर 10 ग्राम फस्फरस 10 ग्राम माटी कि 500 सीसी पानी या संगे मुझे जुक्ति करके जीवी ये से बुझीपारे जे प्रकृति में एतिक नुहे प्लस समथिंग एल्स अच्छी यार इंपोर्टान्स आ गए मनुष्य एतिक गढ़ा नुहे ठीक से भाई प्रकृति कहवाक आरंभ कर तुम कि नुह से थर each time nature does something to show him his material insignificance प्रकृति किसी गोटे करे जहाँफल से एक्जिस्ट मनुष्यर किसी अस्तित्वहीन को बुझे दिए इंस्टेड ऑफ टर्निंग विदिन टू फाइंड द आंसर किंतु या फल व्यक्ति निजर अंतर्भितर को प्रवेश कर पंथा छाड़ी he continues stupidity to make some scientific construction to defy nature से कौन करे ना किसी वैज्ञानिक जुक्ति प्रमाणता देखाए जहाँफल प्रकृतिर गुरुत्व बढ़े मनुष्यर गुरुत्व कमे each time nature shows that this is not the way प्रकृति जथर देखो जे एटा बाट नुहे yet each time he remains ignorant प्रति थर कौन करे से अजना होकर रही जाए प्रति थर जिते बड़े किसी गोटे घटना घटे जहाँफल जन कि शिक्षा को बाध्य होते मनीष शिखिकी पुणी भूलला भाया हो जाए nature shows him that he is nothing that all that he has done is nothing but a puff of air before the immensity of nature
प्रकृति देखाए जे प्रकृतिर विशालता आगे मनुष्य स्थिति किसी ना बट बट मैन नेवर अंडरस्टैंड मनुष्य बुझी पारे दैट इज व्हाई आई एम टेलिंग यू टू फाइंड द स्पिरिचुअल फोर्स व्हिच रिजाइड्स देयर and indicating the heart and which moreover has the key to all the mysteries of nature जे मनुष्यर भितर एमती शक्ति रही साहस रही जहाँ फल मनुष्य प्रकृति को कंट्रोल कर बाहर प्रकृति कंट्रोल कर फाइंड इट माके खोजिक बाहर कर दिस इज द वर्क ये कम तुमको ये जन्म पे दिखाई नेचर इज समथिंग इमेंस एंड इनफिनिटली ग्रेटर एंड स्ट्रंगर प्रकृति विशाल बहुत विराट मैन कैनॉट इवन इमेजिन इट बुझीपर नहीं यहाँ श्रीमंदर भाई बालिन को ज्वर है से जाइए बुलापी कड़े बाहर देखिए आसिले से ज्वर है कला ज्वर बोली ब्लैक फीवर बोली कहते जमा छाड़लानी आई समय घर को जड़े नागा सन्यासी बुलाक आसिले श्रीमंदर से कौन कले कहे थाली पानी आण पानी आसिले छुरी धरिकी से पानी काटिले कौन मंत्र बोलिकी पीवाक देले गोटे दिन जर छाड़गला एठू श्रीमंदर जदि शक्ति रही शक्ति को कहीं व्यवहार कर हम ना देश स्वाधीनता निज जन्मभूमि कहीं व्यवहार करहबनी एमती बहुत समस्ते जानते अनेक अनेक कवि सूर्य बलदेव रथ समस्ते जानते कवि सूर्य बलदेव रथ सान होते जिते गाँव में कौन कर गप बोधे गाँव में कौन कर ये बाण सब फुटेबे बाण फुटे सब रेडी कर समय कौन है झड़ है आ पवन हेले बाण फुटे पारे कांदी कांदी आसी अजा को कहले किए ओता ना कितर लोक होता ना कौन कहले से कहला कि से कहले अच्छा अच्छा ठीक अच्छे तू ये बस मुझे या कहीं अजा कौन कहले नातिकी बसई देकर पूजा घर को पूजा गले पूजा घर दुर्गा विशाल मूर्ति अच्छी ये मनीष दांतर तैयारी जो माला ताको जपे को आरंभ कले किस समय पर पवन शांत होगा से फेरी आसले रूम भर जा बर्तमान खाओ कौन ये कौन है गले खेलिले किंतु आश्चर्य कथा गोटे घटला गाँव में केवल पवन बंद है बाकी सब सेपटे जोर पवन बहक आरंभ कला फेरिकी आसिले फेरिकी आसी कहले कहले जे जो मंत्र रे पवन बंद कर से मंत्र मत शिखा ये बहुत अवॉइड कले कहले कारण यांकर धारणा से समय प्राय भी रही जो मैंने मंत्र जंत्र शिखती वंश में कहीं रहते ये सब धारणा सब ये पूरा माना कले बहुत जिगर गले से कहले ठीक अच्छे सबुदिन गोटे कंसारे कंसाए क्षीर खाती नहीं कह ठाकुराणी की दे खाया समय होगा कहले देखिकी आण से देले कहले अजा कहले खाओ एकदम सरल पिला सी कौन कहे पूरा क्षीर सरीगला कंसा देख फेरिकी आसिले कहले सरी ना क्षीर ना ठाकुराणी खाईदेला मुझे कौन करी कहले अच्छा जानले कि जाए ठाकुराणी कह तू तो खाईदेलु अजा खाइब कौन ठाकुराणी कहले जे ठाकुराणी कहले तू तो खाईदेलु अजा कौन खाइबे ठाकुराणी देखीदेले बक्ष पाखे रखापी बेलाटा पूरा भर्ती होगा क्षीर नहीं आसिले कहले देला जे ता निज क्षीर से तो गाई क्षीर नुहे ये बुझीपारे ठाकुराणी कौन मेसेज दौरान अजा से चाहते नातिकी विराट करने तू आपको पीदे आ अद्भुत भाव में कविता शक्ति आसीगला अद्भुत भाव में कविता शक्ति आसीगला यही शक्ति को आमर क्वेश्चन हूँ गोटे कथा आम माँ अन्न जगह कहते जे व्यक्ति कौन करे निज इच्छा पचे निज शक्ति हारिया पसंद कर भगवान को साहाଯ୍य नहीं जीतिया को पसंद कर मनुष्य दुर्बलता आम जो शक्ति अच्छी वस्तु रही दैनंदिन जीवन में प्रयोग करूँ कि आम कौनटा चाहूँ कि चाकरी प्रमोशन चाहूँ घरे शांति चाहूँ कजिया न हवा चाहूँ देह भल हवा चाहूँ छोट छोट जिनस व्यवहार करहब कि से शक्ति को दैनंदिन जीवन में प्रयोग करहब कि प्रयोग करहब से बारंबार कहते वेल यू हैव सीन द रिजल्ट इट वाज जस्ट ए पफ ऑफ विंड एंड एवरीथिंग इज रेज टू द ग्राउंड मकल देखले जो झड़ है आश्रम झड़ होता पंडिचे कहले टिके पवन बहला सबकि भांगीगला यही भाव में नेचर बिफोर माय फोर्स डिड आई नॉट टेल यू
The other night, the night of the cyclone, as usual, I was resting here at night, and this window remained open. It was like that night. କହିଲେ ରାତିରେ ଶୋଇଛି ଘର ଝରକା ଖୋଲା ଅଛି ଯୋଉଦିନ ଝଡ଼ ହେଲା ସେଦିନ and I was fully drenched here indicating the face. So I asked myself working out what is all this ମତେ କହିଲେ ଯେମିତି ଶକ୍ତି ଚାଲିଗଲା ଭଳି ଲାଗିଲା କହିଲେ କ'ଣ ହେଇଛି nature came and asked her what is this ପ୍ରକୃତି ଆସିଲା ମାଙ୍କ ପାଖକୁ ମା ପଚାରିଲେ କ'ଣ ଏସବୁ ହେଇଛି କରୁଛ then she answered ତାପରେ ପ୍ରକୃତି ମାଙ୍କୁ ଆନ୍ସର ଦେଲା ଝଡ଼ କ'ଣ କହିଲା I am angry I am going to give them a lesson ପ୍ରକୃତି ସେ ଝଡ଼ କହିଲା ମୁଁ ରାଗିଛି ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଶିକ୍ଷା ଦେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି that it is not like this that the things should be ସେମାନେ ଯାହା କରୁଛନ୍ତି ତା ଠିକ୍ ନୁହେଁ ମୁଁ ଶିଖେଇ ଦେବା ପାଇଁ ଚାହେଁ I am angry and I want to also to get angry ମୁଁ ରାଗିଛି ମୁଁ ଚାହେଁ ତମେ ବି ରାଗ ତାଙ୍କ ଉପରେ then I answer but why କାହିଁକି ତୁ ରାଗିଛୁ କାହିଁକି and she told me ସେ ପ୍ରକୃତି କହିଲା I want that you should be angry ଝଡ଼ କହୁଛି ମାଙ୍କୁ ମୁଁ ଚାହୁଁଛି ତମେ ରାଗ you do so much for these people and they do not respond ତ କେତେ ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ କରୁଛ ଲୋକମାନେ ଟିକେ ପ୍ରତ୍ୟୁତ୍ତର ଦେଉନାହାନ୍ତି what does this mean ତା ମାନେ କ'ଣ that is why you must get angry ସେଇଥିପାଇଁ ତମେ ରାଗିବା ଦରକାର and I replied me I will not get angry I will not get angry ମୋତେ କଥା କହୁଛ ମୁଁ ଜମା ରାଗିବିନି no ରାଗିବନି ଜମା try just try but I will not get angry ଯାହା କର ପଛେ ମୁଁ ରାଗିବିନି ଜମା then she was very unhappy and she wanted to increase the storm ଟିକେ ଟିକେ ପବନ ବହୁଥିଲା ସେ ବହୁତ ମାନେ ମନ ଖରାପ କଲା କହିଲା ଯେ ତାପରେ ଝଡ଼ର ଶକ୍ତି ବଢ଼ିବାକୁ ଆରମ୍ଭ କଲା it was towards 2:30 in the morning I concentrated and then for half an hour it stopped 2:30 ବାଜିଗଲା ଜୋରରେ ବହିଲା ମା କହିଲେ ମୁଁ ଏକାଗ୍ର ହେଲି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଝଡ଼ କମିବାକୁ ଆରମ୍ଭ କଲା the storm stopped and it was completely calm ଝଡ଼ ପୁରା ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା एकदम ସବୁ ସ୍ଥିର ହେଇଗଲା it was one for half an hour it was only for half an hour ଅଧଘଣ୍ଟା ଜୋରରେ ଝଡ଼ ହେଇଛି and there are persons who had woken up who told me that cyclone had stopped and completed towards 2:30 for half an hour ଅଧଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ଝଡ଼ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା ଲୋକ ଆସି ମାଙ୍କୁ କହିଲେ then I told myself ମା କହିଲେ ମୁଁ ନିଜକୁ କହିଲି it is good now it has stopped ଭଲ ଯେ ଝଡ଼ ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା and I relaxed ମା କହିଲେ ମୁଁ ଆରାମ କଲି ତାପରେ then the cyclone came back but I did not say anything ପୁଣି ସେ ଝଡ଼ ଆସିଲା ମା ପାଖକୁ ମା କହିଲେ ମୁଁ ତ କିଛି କଥା କହିଲିନି and why they are here and because nature wanted to teach the people the necessity of being sincere କାରଣ ପ୍ରକୃତି ଚାହୁଁଥିଲା ଯେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ କହିବା ପାଇଁ କେତେ ଦୂର ସେମାନେ ନିଷ୍ଠାପର ହେବା ଦରକାର ଆନ୍ତରିକ ହେବା ଦରକାର and why they are here କୋଉ ସକାଶେ ଜନ୍ମ ହେଇଛନ୍ତି କସ୍ତ ତମ୍ବା କୁତ ଆୟାତ କାହିଁକି ଜନ୍ମ ହେଇଛନ୍ତି ଏଠି କାହିଁକି ଆସିଛନ୍ତି the purpose of their existence ଜନ୍ମ ହେଇଛନ୍ତି ରହିଛନ୍ତି କାହିଁକି and to remind them that I am doing so much uselessly for these impassive people ମୋତେ ମନେ ପକାଇ ଦେବା ପାଇଁ ଯେ ଏ ଇଡିଅଟ୍ ମାନଙ୍କୁ କାହିଁକି ସେ ତମେ ଏତେ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛ ଏମାନେ ଯେଉଁମାନେ କିଛି ନୁହନ୍ତି ଏତେ କାହିଁ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛ it is moreover absolutely true that people do not realize why they are here ଏଇଟା ଏକଦମ ସତ କଥା ଯେ କାହିଁକି ଏମାନେ ଅଛନ୍ତି ଏଠି ତାହା ଲୋକମାନେ ବୁଝିପାରୁନାହାନ୍ତି why they exist if it is not to find the divine ବଞ୍ଚିଛନ୍ତି କାହିଁକି ଯଦି ଭଗବାନଙ୍କୁ ପାଇବା ପାଇଁ ସମୟ ଦେଇପାରୁନାହାନ୍ତି ବଞ୍ଚିଛନ୍ତି କୋଉ ସାହସେ ଅଛନ୍ତି at least here ଅତି କମରେ ଆଶ୍ରମରେ କାହିଁକି ଅଛନ୍ତି they have a chance to find the truth ଏଠି ସତ୍ୟକୁ ପ୍ରାପ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ଦିବ୍ୟ ସତ୍ୟକୁ ପ୍ରାପ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ସୁଯୋଗ ଅଛି I am not speaking of the outside world ମା କହିଲେ ମୁଁ ବାହାର ଜଗତ କଥା କହୁନି but those who are here ଯେଉଁମାନେ ଏଠି ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ କଥା କହୁଛି what they are doing କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ how many are conscious of an inner life କେତେ ଜଣ ଲୋକ ଅନ୍ତର୍ଚେତନା ସମ୍ପର୍କରେ ସଚେତ pursue sincerely the search for the truth କେତେ ଜଣ ଲୋକ ଦିବ୍ୟ ସତ୍ୟ ପାଇବା ପାଇଁ ଯଥାର୍ଥ ଭାବରେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି they are not many they are very few ବେଶୀ ଲୋକ ନୁହନ୍ତି ଅଳ୍ପ ଲୋକ ଅଛନ୍ତି most let themselves drift as it pleases them ଏଣୁ ତେଣୁ ବୁଲୁଛନ୍ତି ଯାହାକୁ ଖୁସି ତାହା କରୁଛନ୍ତି even enjoying themselves and allowing themselves to be acted upon by things that are harmful to a spiritual life ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଜୀବନ ପାଇଁ ଯାହା ଭଲ ନୁହେଁ ସେଇ କାମ ସେମାନେ ବାରମ୍ବାର କରୁଛନ୍ତି ସେଇଥିରେ ପଡ଼ିଯାଉଛନ୍ତି they are afraid to leap into the spiritual life ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଜୀବନକୁ ଡେଇଁ ପଡ଼ିବାକୁ ଧରିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ଭୟ କରୁଛନ୍ତି କାରଣ because they think that they will lose
ଦି monotonous charm of ordinary life. ସାଧାରଣ ଜୀବନର ଯେଉଁ ଚମତ୍କାରିତା ତାକୁ ସେମାନେ ହରେଇ ବସିବେ। ଏଇଟା ହେଉଛି ବହୁତ ବଡ଼ କଥା। ଏଇଟା ହେଉଛି ବହୁତ ବଡ଼ କଥା ଯେ ଆମକୁ ଦୁଇଟା ଜିନିଷ ଚାର୍ମ ଦିଆହେଇଛି। ଗୋଟେ ହେଉଛି ଅର୍ଡ଼ିନାରୀ ଲାଇଫ୍ର ଚାର୍ମ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଚାର୍ମ। ପୁଅ ଝିଅ ବାପା ମା' ଭାଇ ଭଉଣୀ ଗୋଟେ ପରିବାର ନେଇକି ସମସ୍ତେ ଥାଆନ୍ତି। ପରିବାରରେ ଗୋଟେ ମହତ୍ତ୍ୱ ଥାଏ, ମଜା ଥାଏ। ଆଉ ଗୋଟେ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଜୀବନର ଚାର୍ମ। ଦୁଇଟା ଯାକ ବହୁତ ଅଲଗା ଅଲଗା। ଲୋକ ଚୁଜ୍ କରିବେ କାହାକୁ? ଗୋଟେ ଛୋଟ ବହି ଥିଲା ଅନ୍ତରାତ୍ମାର ଆହ୍ୱାନ, ଅନ୍ତରାତ୍ମାର ଜାଗୃତି ବହି ନଥିଲା, ଛୋଟ ବହି ଗୋଟେ ବାଉଜ ମହାଜଙ୍କର, ସେଟା ଆମେ ପ୍ରିଣ୍ଟ କରିଥିଲୁ। ସେଥିରେ ଯେତେବେଳେ ମା କହିଲେ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ଅନ୍ତରାତ୍ମାର ଇଏ ଇନଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ପ୍ରଭାବରେ ରହିବ, ସେତେବେଳେ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଲାଇକ୍ ଏ ପ୍ରଭାବ, କିନ୍ତୁ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଜାଗୃତି। ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଜାଗୃତି, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଡାକ ନୁହେଁ। ଡାକ ଯେତେବେଳେ ହେବ ତୁମକୁ ଆଉ କିଛି ଭଲ ଲାଗିବନି। ବିକମ୍ସ ଦ ମେନ୍ ଥିଙ୍ଗ। ଜୀବନର ଶ୍ରେଷ୍ଠ କଥା ହେବ ଯେ ଭଗବାନ ଡାକ ଆସୁଛି, ଡାକଟା ଶୁଣିବା ପାଇଁ। ପ୍ରଭାବରେ ରହିଲେ ମା କହିଲେ ତୁମେ ଜୀବନ ସବୁ ବସିଛ, ଦେ ଆର୍ ଅଣ୍ଡର ଦ ଇନଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ଅଫ୍ ଦି ସାଇକି। ସମସ୍ତେ ଚୈତ୍ୟ ପୁରୁଷର ପ୍ରଭାବରେ ରହିଛନ୍ତି। ନଟ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ କଲ୍ ଟୁ ଦ ସ୍ପିରିଚୁଆଲ୍ ଲାଇଫ୍। କଲ୍ ଟୁ ଦ ସ୍ପିରିଚୁଆଲ୍ ଲାଇଫ୍ ଇଜ୍ ଟୁ ବି ଆର୍ନଡ୍। ଆର୍ନ ମାନେ ରୋଜଗାର କରିବା ଦରକାର। ସେଥିପାଇଁ ଜୀବନର ଘଟିଯିବ, ଅନେକ ଘଟଣା ଘଟିଯିବ, ବହୁତ ଘଟଣା। ଆମେ we are fall in love with the ordinary life. ସାଧାରଣ ଜୀବନକୁ ଭଲ ଲାଗେ, ବହୁତ ଭଲ ଲାଗେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗେ, ବହୁତ ଚମତ୍କାର ଲାଗେ ଯେ, ଏବଂ ଏଇଟାକୁ ଏନ୍ଜୟ କରୁ ଆମେ ସାଧାରଣ ଜୀବନକୁ। ଯଦି ନ ମିଳୁଛି ସାଧାରଣ ଜୀବନର ଏନ୍ଜୟମେଣ୍ଟ, ଆମେ ପାଟିତୁଣ୍ଡ କରିକି କୌଣସି ମତେ କ୍ରିଏଟ୍ କରୁ ସାଧାରଣ ଜୀବନର ଆଟମୋସ୍ଫିୟର, ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଲ୍ ଏନ୍ଜୟ ଇଟ୍। କିନ୍ତୁ ସ୍ପିରିଚୁଆଲ୍ ଲାଇଫ୍ ଇଜ୍ କ୍ୱାଇଟ୍ ଏ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଥିଙ୍ଗ। ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଯେଉଁ ଡାକ, ଏଇଟା କ'ଣ କରେ, ଆଉ କାହାକୁ ଅଟକେଇ ଦିଏନି। ଯଦି କୃଷ୍ଣ ଗୋଟେ ହାତରେ ଧରିକିରି ଟାଣିବେ, ଆଉ ତୁମେ କ'ଣ କରିବ, ତାଙ୍କ ଟାଣରୁ ରକ୍ଷା ପାଇବା ପାଇଁ ଚେୟାରକୁ ଧରି ପଡ଼ିବ, ବେଞ୍ଚକୁ ଧରି ପଡ଼ିବ, ଟେବୁଲକୁ ଧରି ପକାଇବ, ତା ବି ଚାଲିଯିବ। ଯେ ଇନ୍ଦ୍ରାୟ ତକ୍ଷକାୟ ସ୍ୱାହା ହେଇଯିବ। ତାପରେ ଇନ୍ଦ୍ର ବି ଯିବେ, ତକ୍ଷକ ବି ଯିବେ, ସବୁ ଜାଗାରେ ଯାଇକି ପଡ଼ିବେ। ତେଣୁ ଭଗବାନଙ୍କ କୃପା ହେଲେ ଯାଇକିରି ଭଗବାନଙ୍କର ଡାକରା ଆସେ। Even if I guarantee them my help and my protection, they will not be convinced. ଯଦି ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଦିଏ, ମା କହୁଛନ୍ତି ଯେ ମୋର ସୁରକ୍ଷା ରହିଛି, ମୋର ସାହାଯ୍ୟ ରହିଛି, ତଥାପି ସେମାନେ ସାଧାରଣ ଜୀବନକୁ ଛାଡ଼ିବେ ନାହିଁ। ବିକଜ୍ ୱାନ୍ ମଷ୍ଟ ଟେକ୍ ଦ ପେନ୍ସ ଟୁ ଫାଇଣ୍ଡ ଦ ଡିଭାଇନ୍। କାରଣ ଭଗବାନଙ୍କୁ ପାଇବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ବହୁତ ଦରକାର, ଅଲଗା ବସ୍ତୁ, କଷ୍ଟ ସେବା ଦରକାର। ଯଦି ଭଗବାନ ସବୁଥିରେ ଅଛନ୍ତି କୁହାଯାଉଛି, ସେଇ ମନେକର ଯେଉଁ ଖାଇବାଟା ହେଲା, ଖାଇବାରେ ଦୁଇ ରକମ ଖାଇବା ଅଛି। ଗୋଟେ ଖାଇବା ହେଉଛି ଖାଇବାଟାକୁ ଏନ୍ଜୟ କରିବା, ଲୁଣିଆ ରାଗ ପିତା ଯାହା ତୁମେ ଏନ୍ଜୟ କରିବ, ପାଟିତୁଣ୍ଡ କରିବ। ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ଟେକ୍ ଇଟ୍ ଆଜ୍ ଏ ସାଧନା ଖାଇବାଟା। ଠିକ୍ ସେଇ ଭାବରେ ଡେଲି ଲାଇଫ୍ରେ ଦି ରିଲେସନ୍ ୱିଥ୍ ଅଦର୍ସ ସୁଡ୍ ନଟ୍ ବି ଦେୟାର ମାନେ ଏଇ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଅର୍ଡ଼ିନାରୀ ରିଲେସନ୍ସ ରହିବନି। ଏଭ୍ରିଥିଙ୍ଗ ୱିଲ୍ ବି ଡନ୍ ଥ୍ରୁ ଦ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଦି ମଦର। ଏଇଟା ଆମକୁ ଭଲ ଲାଗୁଛି କି? ଯେଉଁ ଭକ୍ତ ନାରୀ ରତ୍ନମାଳା ଗୋଟେ ବହି ଅଛି, ସେଥିରେ ରେବିଆ ବୋଲି ଜଣଙ୍କ ଚରିତ୍ର ଅଛି, ରେବିଆଙ୍କର। ଆଉ ସେ କ'ଣ କରିଛନ୍ତି ନା ଆଖି ବନ୍ଦ କରିକି ଶୋଇଛନ୍ତି। ମହାରାଜ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି ତାକୁ, ଆଖି ବନ୍ଦ କରି ଶୋଇଛନ୍ତି। ତାଙ୍କର ଆଟେଣ୍ଡାଣ୍ଟ ଯେ କହୁଛି ଯେ ମା ତୁମେ ଆସ, ବାହାରେ କି ସୁନ୍ଦର ଚନ୍ଦ୍ରଗ୍ରହଣ ପଡ଼ିଛି, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦେଖାଯାଉଛି। ସେ ତାଙ୍କୁ ଆନ୍ସର ଦେଉଛନ୍ତି, ଭିତରର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ଏତେ ବେଶୀ ଯେ ବାହାରର ଆଉ ମୋତେ ଭଲ ଲାଗୁନି। ଯେ ଜଣେ କିଏ ମନେ ପଡ଼ୁନି ମହାରାଜଙ୍କୁ ପଚାରିଲେ, ଆପଣ କାହିଁ ଆଖି କାହିଁ ସବୁବେଳେ ବନ୍ଦ କରିଛନ୍ତି? ନା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ ଦେଖୁଛି, ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ ଦେଖୁଛି। ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ଯେ ଆମ ଅବସ୍ଥା ବି ସେୟା। ଆମେ ଦୈନନ୍ଦିନ ଜୀବନରେ ଯେଉଁ ଏଇ ଯେଉଁ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଜୀବନର ଯେଉଁ ମହତ୍ତ୍ୱ ବା ଡାକ ଆମେ ଅନୁଭବ କରିନୁ। Because one must take the pains to find the divine. They do not want to take this trouble, whatever it may be. They are very ସେମାନେ ସାଧାରଣ କଷ୍ଟ ସହିବାକୁ ରାଜି ନୁହନ୍ତି ଭଗବାନଙ୍କୁ ପାଇବା ପାଇଁ। ସବୁବେଳେ କିଛି ନା କିଛି ନେଇକି ବ୍ୟସ୍ତ ଥାନ୍ତି। They do not realize that if they awaken to this necessity of an inner life, what a force will be with them to help them to advance and to conquer the adverse forces. ସେମାନେ ଏତିକି ବୁଝିପାରନ୍ତିନି ଯେ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଅନ୍ତର୍ଜୀବନ କଣ୍ଟାକ୍ଟରେ ଆସିଲା ମାତ୍ରେ ଏକ ବିଶାଳ ଶକ୍ତି ସାହାଯ୍ୟ ତାଙ୍କ ପାଖକୁ ଚାଲି ଆସିବ। ହ୍ୱାଟ୍ ଏ ଫୋର୍ସ ୱିଲ୍ ବି ୱିଥ୍ ଦେମ୍ ଟୁ ହେଲ୍ପ ଦେମ୍। କେତେ ବିଶାଳ ଶକ୍ତି ଆସିବ ତାଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ। ଏବଂ ଟୁ ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଟୁ କଙ୍କର୍ ଦି ଆଡ଼ଭର୍ସ ଫୋର୍ସେସ୍, ଯାହାଫଳରେ ବିରୋଧ ଶକ୍ତିକୁ ସେମାନେ ଜୟ କରିପାରିବେ, ଏ ପଥରେ ଆଗେଇ ଯାଇପାରିବେ। ବଟ୍ ଦେ ଡୁ ନଟ୍ ରେସ୍ପଣ୍ଡ ଟୁ ମାଇ କଲ୍।
ସେଥିପାଇଁ ସେମାନେ ମୋର ଡାକକୁ ଶୁଣନ୍ତି ନାହିଁ। That is why this storm has come. ଝଡ଼ ସେଇ ସକାଶେ ଆସିଥିଲା। To warn them, to show them the insignificance, the futility of material life. ଦେଖେଇ ଦେବା ପାଇଁ ଯେ ଏଇ ସାଧାରଣ ଛୋଟ ଜୀବନରେ ଛୋଟ କଥାରେ କିଛି ମୂଲ୍ୟ ନାହିଁ। ଏକ ଅନ୍ତର୍ଜୀବନ ରହିଛି, ଏକ କଥା ରହିଛି, ଏକ ଗାଥା ରହିଛି, ଯାହା କଣ୍ଟାକ୍ଟରେ ଆସିଲେ ମଣିଷ ଆଉ ଛୋଟ ଛୋଟ କଥାରେ ମନ ଖେଳିବନି।